इस जगह को पक्षियों के लिए बहुत ही ज्यादा खूबसूरती से बनाया गया है। नीचे इसमें हंस तैर रही हैं और सामने इसमें झरना बनाया गया है जो कि बहुत ही ज्यादा प्यारा लग रहा है। विजिटर्स के आने जाने के लिए इस पर अलग से एक पुल बनाया गया है और उस पर रेलिंग लगाई गई है और साथ ही जो हंस है सर्दी से अपना बचाव कर सके, बारिश के मौसम में अपना बचाव कर सके, उसके लिए एक छोटी सी झोपड़ी भी बनाई गई है। बर्ड्स के लिए यहाँ पर बहुत ही शानदार जगह बनाई गई है जहाँ पर इनको दाना पानी भी मिलता है और साथ ही साथ इन्हें तैरने के लिए भी पॉन्ड बनाया गया है। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं।